बिना बोले वायरल होने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? ये पानी है, देखो देखो। तुम्हें अब तक चूतिया बनाया है अगर तुम अभी तक इस वीडियो को देखे हो तो, क्योंकि कुछ नहीं दिखाने वाले हम। नहीं ये दिखा रहे हैं ना, ये देखो पहले के ज़माने में जयपुर के अंदर ऐसे लोग हुआ करते थे, और अभी तो देखो आगे दिखाएंगे आपको, ठीक है। अभी के जमाने में ऐसे लोग हुआ करते हैं यार फिर क्या है यार, यार भाई एक काम करो ना, और उधर बगल में पानी भरा है उसमें ही कर दो पानी तो यहाँ पे भरा। अरे ये क्या है, लाओ इनसे बातचीत तो करते हैं, हम भी क्रिएटर हैं। वे इसमें घुमाते हो क्या आप? कितने रुपए लेते हो इसका? एक जना का कितनी देर घुमाओ उस पर? 15 मिनट ऐसे कि एक जना बिठाओ जी एक बार में? 15 लिया 20 लिया जो गाड़ी मामला जी ले और फिर एक जना का 100 रुपए ले लूटे से कुल मिला बात है यार। भैंस की टांग यार, वैसा भी यार स्कीम काट रहे थे कुल मिला। सुनो मैं ट्रैक्टर में 50 लोग मजा लो ले आऊंगा ना, ट्रॉली ट्रैक्टर। अरे अरे वो कमाने ऊंचा ज्यादा है क्यों नहीं यार भाई साहब? वो मेहनत नहीं कर पाएगी आई जी ने कदे ज्यादा कर ले जो। अरे यार देख टाइम टाइम पर जगह जगह कमाल क्यों वकील साहब? वकील साहब इसका सपोर्ट नहीं करोगे आप? ठीक है ओके डन है। चलो यार उधर का मैं तो बता तो एक चीज बताऊंगा काम की। तुम अधिकतर पार्कों में जाओ, तुम्हें ऑफिस भेजे मिलेगी। भेजे मतलब जमीन से जुड़ी हुई और जमीन से ऊपर तक भरी हुई।